अरे ये पुराना कंप्यूटर कहाँ से आया? कबाड़ी वाले के यहाँ से 200 रुपए में उठा के लाए। है ना गजब। हाँ। ये कंप्यूटर में गेम सब नहीं चलता है लगता है। पता नहीं। हाँ, ये कंप्यूटर का रिमोट कहाँ पे है? शायद रिमोट से चलेगा ये कंप्यूटर। हाँ देखो, बी बटन दबाने के लिए बोल रहा है। टिंग टोंग। लगता है कंप्यूटर का रिमोट लाना पड़ेगा। हाँ, ऊपर में रिमोट का डिब्बा है, देखो ना। चलो उसको उतार के देखते हैं। हाँ चलो देखते हैं। अरे चार्जर कहाँ लगाना है? अरे टीवी के पीछे से तो चूहा का आवाज आ रहा था, कहाँ पे है चूहा? शायद चूहा भाग गया। चलो चार्जर लगाते हैं। पिंग पोंग। टिंग टोंग। वाओ, फैंटास्टिक। चलो इस बार सी बटन दबाओ। टिंग टोंग। कितना बढ़िया आवाज है, ऐसा आवाज तो आज तक नहीं सुने थे। लगता है F बटन दबाना है। फिर से दबाओ दूसरा बटन। टिंग टोंग। अरे बटन सब तो खराब हो गया। चलो सब तो टिप टॉप करते हैं।